तो गाइस मेरे भाई को चाहिए था एक गेमिंग फोन, तो मैंने अपने भाई के लिए एक गेमिंग फोन ऑर्डर किया था जो कि गाइस आज आने वाला था। तो फाइनली गाइस आज पार्सल वाले भैया का कॉल आ जाता है कि आओ भाई अपना पार्सल लेके चले जाओ। तो गाइस बहुत बारिश हो रही थी, इसीलिए मैंने पार्सल वाले भैया को अपने घर के बाहर बुला लिया था। तो गाइस मैं पार्सल वाले भैया के पास पहुंच जाता हूँ और गाइस मैं पार्सल वाले भैया से ही बॉक्स को ओपन करा रहा हूँ। नहीं तो गाइस अगर बॉक्स में कुछ और निकल गया तो आप लोग समझ रहे हो मेरे तो एल लग जाएंगे। तो गाइस अभी बॉक्स पूरा सील पैक है, तो भैया ओपन कर रहे हैं, देखते हैं अपना गेमिंग फोन कैसा है। तो गाइस मैं अपने भाई के लिए ऑर्डर किया था, तो देखते हैं। तो गाइस वो भाई कितना प्यारा फोन है। गाइस आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि ये कौन सा गेमिंग फोन है।